बच्चों की खांसी के लिए एक बायोकेमिक 6 नंबर की दवा बहुत ही अच्छी दवा है। साथ में यह एक पूर्णतया सुरक्षित दवा है, यानी इस दवा का इस्तेमाल आप बहुत सुरक्षित रूप से कर सकते हैं। ये दवा बच्चों में खांसी, सर्दी, जुखाम से ना सिर्फ बचाती है, बल्कि इसको उसमें लड़ने में या इसको ठीक करने में भी काफ़ी हेल्प करती है। मैं अपने क्लिनिक में इस दवा का रेगुलर इस्तेमाल करता हूँ, खासकर बच्चों की खांसी के केस में, जिससे इस दवा के बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। बायोकेमिक 6 नंबर की दवा बच्चों में 2-2 गोलियां दिन में 3 बार आधे कप थोड़े गुनगुने पानी में देने से काफ़ी लाभ मिलता है।